तो हेलो दोस्तों, जैसा कि आपसे कहा था कि जेब्रोनिक का जैब जुक बार 9450 प्रो डोल्बी डिजिटल 5.1 उसका होम थिएटर का लेके आएंगे टेस्ट। अब लेके आ चुके हैं और कर दिया पूरा सेटअप। तो देखिए, वो रखे वहाँ पर सबवूफर, वो रखे पीछे के दोनों स्पीकर और साउंड बार। दोस्तों, बेस और वोकल दोनों इतने सेपरेट और बहुत ही शानदार तरीके से सुनाई देगा। और ध्यान से सुनना जरा। दोनों डंडे का सुर दिखाते हैं। अरे यार, थाने को चंबल बना दिया। हम लोग सिर्फ 5 लोग हैं भाई। जिन लोगों को सिर्फ और सिर्फ बेस से मतलब है तो भाई उनके लिए तो है नहीं। ऐसा नहीं है कि बेस नहीं है, बेस बहुत है, दरवाजे तक हिल रहे हैं, खिड़कियां गड़गड़ करके नहीं है, लेकिन ओवर पावर नहीं है। ओवर पावर का मतलब जैसे मान लो कोई मूवी में डायलॉग है, वो डायलॉग में इसकी बेस घुस के डायलॉग को खोती नहीं है। होता क्या है कि कभी कभी बेस डायलॉग में घुस के डायलॉग को ख़त्म कर देती है, बंदा बोल क्या रहा है, लेकिन इसके केस में ऐसा नहीं है। डायलॉग एकदम अलग सुनाई देंगे। और सबसे अच्छी बात इस सिस्टम की, जो ये स्पीकर्स हैं और ये भी एकदम आवाज़ में भारीपन, जो का ट्रेलर देखिए आप। अमरेंद्र बाहुबली यानी मैं महिष्मति की असंख्य प्रजा और उनके धन, मान और प्राण की रक्षा करूंगा। Violence, violence, violence. I don't like it. I avoid. But violence likes me. I can't avoid. तो ये आपने वीडियो देखी, उसमें देखा कि जो भारीपन है ना एक केजीएफ मूवी का, वो एकदम मस्त सुनाई दे रहा था। ऐसा नहीं है कि इसके वोकल कान में लगे। बहुत से ऐसे सिस्टम है, आवाज़ ज़्यादा है, बेस भी ठीक है, थंपिंग बेस है, लेकिन कानों में लगते हैं, सुनने का दिल नहीं करता। 5 मिनट बाद ऐसा लगता है दर्द हो जाएगा सर में, लेकिन इसको कितना भी सुनते रहो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस सुनते जाओ, मूवी देखो, कुछ भी करो।
नहीं चले तो समझो पुष्पा आया है। पुष्पा को कुछ नहीं हुआ, पुष्पा जिंदाबाद। तुम्हारी ओए। तो भाई लोग इस सारी ऑडियो सुनने के बाद अब ये आता है कि किन लोगों ने लेना चाहिए, किन लोगों ने नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहली चीज़ इसकी ये है कि अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ़ और सिर्फ मूवी देखें और गाने सुनें, सबसे बेस्ट तो ये उनके लिए है। और जो लोग चाहते हैं कि भाई पार्टी वगैरह के लिए, ऐसा नहीं है कि पार्टी नहीं कराएगा, बात ये है इसकी जो वोट RMS है 525 वोट RMS है, लाउडनेस बहुत ज़्यादा है, पावरफुल बहुत ज़्यादा है। तो जिन लोगों के पार्टी की चुल है वो भाई इतनी सारे ताम झाम बार बार उठा के बाहर नहीं लेके जा सकता। हाँ, ऐसे तो हो सकता है कि तुम्हारा बड़ा एक हॉल हो, उसमें सिर्फ सोफ़े हो और अपना ये लगा हुआ हो और टीवी लगी हुई हो, जैसे कि मान लो उसमें काफ़ी बड़ा हो, तो ये आराम से, मतलब कहने का मतलब ये एक जगह रखा हो, इन्हें लगा के भूल जाओ, जैसे कि मैंने इसको यहाँ लगाया हुआ, स्पीकर मैं पीछे लगा दूंगा, उसके बाद में इसको बजाओ, बहुत अच्छा बजेगा, डांस भी कराएगा, खूब इंजॉय करा देगा। लेकिन इसकी जो मेन खासियत है वो है मूवी के लिए है, क्योंकि इसमें 5.1 सराउंड साउंड और डॉल्बी डिजिटल प्लस का सपोर्ट दिया हुआ है। ये दो स्पीकर्स हैं, ये पीछे की तरफ लग जाएंगे, क्योंकि डॉल्बी डिजिटल प्लस में जब आप इसे चलाओगे HDMI ARC के थ्रू या ऑप्टिकल इनपुट के थ्रू, तो भाई ये जो पिक्चर में साइड से अगर कोई आवाज़ आ रही है तो साइड का स्पीकर आवाज़ करेगा, और अगर दूसरे साइड से आ रही है तो दूसरी साइड से करेगा, सामने से आ रही है तो सामने से आवाज़ करेगा, और बहुत ही शानदार तरीके से करते हैं। भाई इस प्राइस रेंज में इतनी टेक्नोलॉजी हर कोई नहीं दे पाता। सबसे बड़ी बात, इसमें 525 वोट RMS की पावर दी है और डॉल्बी डिजिटल प्लस का सपोर्ट। एक एक चीज़ की डिटेल सुनाई देगी, जैसे कि मान लो एक मूवी में कोई सुई भी गिरी है ना, तो उसकी भी आवाज़ एकदम अलग से सुनाई देगी, अच्छी सुनाई देगी। तो एक बार ना प्राइस रेंज को दिमाग में रखते हुए ये चीज़ को सोचो कि जेब्रोनिक ने कितना अच्छा पैकेज दिया है भाई। ये ज़्यादा से ज़्यादा बिना ऑफ़र के 15,000 तक जाता है, लेकिन ऑफ़र में आराम से 13 तक मिल जाता है। मुझे भी ये 13 में मिला था ऑफ़र में। और इसमें आप देखिए आपको कितना कुछ मिलता है 13,000 में। इसके साथ में सबवूफर, साउंड बार, दो स्पीकर पीछे के। इसमें सबसे बड़ा फ़ायदा ये है जो यार कनेक्टिविटी, ब्लूटूथ, HDMI ARC, ऑप्टिकल इनपुट और ऑक्स। तो कुल मिला के ये बात आती है भाई कि किन लोगों ने लेना चाहिए, किन लोगों ने नहीं लेना चाहिए। अगर सोच रखा है कि हमें सिर्फ मूवी के लिए, टीवी के लिए ये लेना है, तो ये उनके लिए सबसे बेहतरीन है। और जिन्होंने ये सोच रखा कि पार्टी के लिए, या मान लो जैसे कि कोई बर्थडे हुआ या कोई कुछ भी छोटी मोटी पार्टी हुई कि उसमें बजाएं, तो भाई अगर उठा के कहीं इसे ले जाने के पार्टी है तो उसके लायक तो है नहीं, क्योंकि कहाँ ये स्पीकर हैं, ये वायर हैं, इन सबको निकाल के बार बार इसको उठाओ, सबवूफर को उठाओ, एम्पली से साउंड बार को उठाओ, तो बड़ी दिक्कत वाली बात है। और ये ज़्यादा उठाने ले जाने में ख़राब हो जाएंगे एक दिन।